बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज जुमा 15 दिसंबर और आने वाले मज़ीद 2 से 3 रोज़ के दौरान नए मगरबी सिलसिले की वजह से मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाकों में बारिशों बर्फ़बारी के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक मगरबी सिलसिले की वजह से आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों, बलूचिस्तान और पंजाब में गरज चमक के साथ बारिश और बाज़ इलाकों में बर्फ़बारी का इम्कान। मुल्क के मैदानी इलाके धुंध और स्मोक की लपेट में रहेंगे, मतला जुज़वी अबरालूद रहने की तवक्को है। तमाम सूबों का तफसीलन जिक्र करें तो सूबा बलूचिस्तान के इलाकों नौकंडी, दालबंदीन, तुरबत, पंजगोर, कोयटा, चमन, ज़ियारत, मुस्लिम बाग, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला समेत मुल्हिका इलाकों में बारिश, बर्फ़बारी के अलावा बादल छाए रहने का इम्कान। हरीपुर, पिशावर, कोहाट, हंगू, मानसहरा, वज़ीरिस्तान, सवाबी, लंडी कोतल, चारसदा, नौशहरा, पारा चिनार, दीर, कोहस्तान, कालाम, मर्दान, दीर, दरोश समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में भी बारिश और पहाड़ों पर बर्फ़बारी का इम्कान है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, कलर सैदा, पिंडी गेप, गुजरात, जेहलम, गोजर खान और चकवाल समेत खारियाँ, खोशाब, तलागंग, मियांवाली, डस्का, मुरीद के पतों की, फालिया, पिंड दादन खान, कामों की और शेखुपुरा समेत कसूर, सरगोदा, मंडी बहाउद्दीन, हाफिजाबाद और भलवाल में भी बारिश के इम्कानात मौजूद। सिंध के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश रहेगा, सर्द हवाएं चलती रहेंगी। अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।